दो बिल्ली के बच्चों को उनका मालिक बीच रास्ते पर छोड़ जाता है। फिर दोनों उसकी गाड़ी के पीछे पीछे जाते हैं। तभी उनको रात हो जाती है। फिर दोनों परेशान होकर वहीं दो जाते हैं और बहुत ज़ोर से बारिश होती है। सुबह होते ही उनको प्यास लगती है। फिर दोनों रोड पर जो पानी था उसको पीने लगते हैं। पानी पीकर दोनों चल देते हैं। एक दुकान पर जाकर खाना मांगते हैं, पर दुकान वाला उनको ज़ोर से चिल्लाकर भगा देता है। वो दोनों वहाँ से डर कर भाग जाते हैं। फिर रास्ते में उनको खाने को कुछ मिलता है। वो उसको उठाकर दोनों खाने लगते हैं।